13 पार्ट आए होप गाइस अब अच्छे होंगे। अच्छे हैं तो गाइस चलो आज की व्लॉग को स्टार्ट करते हैं, मैंने कुछ देरी करे। चलते हैं गाइस। आज ना गाइस यहाँ पे सड़कें ख़राब है गाइस। जो मैंने आपको किसी पार्ट में उसका नाम ध्यान नहीं आ रहा उस पार्ट का है, तो गाइस वहाँ पे मैंने अपनी बाइक से गया था R15 से। तो गाइस वो तो आ जाएगी आजकल में, तो इस वजह से बस हो रहा है। तो गाइस इस वजह से गाइस मैं पुरानी बाइक गाइस रास्ते की वजह से गाइस मतलब उसका ना ख़राब रहती है। मतलब वो अब ना बिल्कुल उसमें मतलब अच्छे तरीके फिट करके देंगे। मतलब हमने सर्विस के लिए भेज दी मानो है। तो गाइस हमने ना गाइस अभी गाइस जो मैंने किसी पार्ट में आपको वो दिखाया था अंग्रेज़ों के ज़माने का किला है, उसके गाइस उससे पहले हम उसी रोड पे जा रहे हैं। तो गाइस उसी रोड पे ना मतलब एक नदी पड़ती है, दो मतलब खंडर पड़ते हैं, मतलब यूँ कहते हैं लोग भूतों का किला है ये। पता नहीं गाइस क्या है, भूतों का किला है नहीं है तो नहीं पता हमें। लेकिन गाइस अंग्रेज़ों के ज़माने का वो किला दिखाएंगे गाइस, आपको सारी चीज़ें दिखाएंगे A to Z। इसलिए गाइस आज की वीडियो का आप इंजॉय करिए, बिल्कुल एंड तक देखिए, एक सेकंड के लिए भी स्किप नहीं करिए प्लीज़। चलो गाइस चलते हैं, दिखाते हैं गाइस आपको। गाइस चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए प्लीज़ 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 प्लीज़। गाइस आने वाली है नदी तो चलो गाइस चलते हैं। अबे गाइस चलो चलते हैं, दौड़ लिया गाड़ी कुत्ते। गाइस मेरा यो भैया गाइस चलो नदी आ गई, बिल्कुल आपको दिखा दूँ पॉइंट वही है गाइस। ये ना कुछ दिन पहले मैं वीडियो बनाना आया था, ये बेकार हो गई थी वीडियो, फिर मैंने डिलीट कर दिया। मैं सोचा आपसे शूट कर रहा हूँ, ये रीजन बस दोनों साइड नदी पड़ी। और आज चलो उतर के दिखाता हूँ आपको। देखो गाइस ये रही गाइस नदी, दूर दूर तक गाइस वो गाइस पुल है। और गाइस ये मेरी पुरानी वाली बाइक लेकर आया था मैं, और ये भाई थे मेरे। तो गाइस वो देखो हो रहा, वो मैंने इसको भी अपनी R15 से शूट करा था। यार पुल को फोकस करता हूँ मैं, चल नीचे चलो आई नीचे चलते हैं, फिर आपसे मिलते हैं बाय। उतरते हैं गाइस नीचे, अल्लाह का नाम लेके फटरी का है। चलो गाइस चलते हैं गाइस ये ना कोई और ऐसा ज़्यादा आगे नहीं हो। ओ भाई गाइस ये देखो गाइस कैसा आ रहा है पानी। गाइस मैं बहुत ऊपर खड़ा हूँ, ये मैं सोच रहा मैं ऐसे बच्चों को कर रहा हूँ। गाइस ये देखो ला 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 क्या रही गाइस, देखो गाइस इतना प्यारा व्यू है। गाइस चलो आप स्लो मो एंजॉय करो जब तक। एंजॉय करा होगा गाइस, चलो पड़ जाता हूँ मैं। तो ये जगह साहब देखो गाइस नदी बहरी है, ये देखो ऐसा मुझे लग रहा है डर गाइस। यहाँ से वहाँ पे मतलब याली नदी में पानी हो रहा है डैम से। चलो गाइस चलते हैं गाइस चलो आगे भी दिखाते हैं आपको गाइस, ठीक है ना गाइस, ठीक है ना ठीक है ना ठीक है ना ठीक है ना। चलो गाइस चलो आओ वही गाड़ी, चलो यही चलेंगे गाड़ी। अरे मैं लेके आ देता हूँ बाइक। अच्छा गाइस चलो वहाँ पे चलते हैं एक बार। चलो गाइस मेरा नया हेलमेट भी आने वाला है, पुराना हेलमेट पड़ा हुआ है। अरे यार हिम्मत नहीं है मेरे इसमें जाने की, उस वाले में तो है हिम्मत। आपको वो दिखाऊंगा बिल्कुल गहराई से नदी, अंडर वाटर शॉट्स हूँ, लेकिन एंड्रॉइड है मेरे पास और वाटर प्रूफ पता नहीं है।
चलो गाइस चलते हैं। वो रही देखो गाइस वाला, ठीक है ना गाइस, चलते हैं। वो खड़ी मेरी बाइक, चलते हैं गाइस। कुछ दिन में मेरी राइडिंग जेल्स पे आ जाएंगे तो गाइस, जब मैं अपनी गाइस मेरी घर पे आ जाएगी ना बाइक, जब गाइस सही हो के घर पे आ जाएगी, जब दिखाऊंगा आपको मैं। टाइम कहाँ क्या है गाइस? ये जो पड़ा है ना अंग्रेज़ों के टाइम का, ये भी खंडर का, ये टूट गया अब तो। ये तो मुझे भी समझ नहीं आ रहा अंग्रेज़ों के ज़माने का, लेकिन टूट गया है खंडर। गाइस आप बताना गाइस, आप जो मैंने 12 पार्ट में सॉन्ग लगाया था वो लगाऊं या नहीं? क्या आप हानि कहोगे ना, है ना? तो इस देखो गाइस, अंग्रेज़ों के ज़माने में बहुत पुराना खंडर है। अंग्रेज़ों के ज़माने की चक्की गाइस, इसमें अब घास फूस हो गई और पूरी गोल चक्की है ये। तो कांटा है भाई कांटा है भाई, कांटा है भाई, पौधे हैं ना। चलो भाई चलते हैं गाइस। अब यार को आपको और चीज़ें भी बात करते हैं। चलो गाइस ये बाइक लाते हैं, इससे मैं आता हूँ आगे। गाइस ये देखो मेरा गाइस ये है, मैं इसके यहाँ पे फ़ोन लगाता हूँ अपना ऐसे, और आ जाता है फिर आराम से बहुत प्यार से। गाइस व्यू चेक करो गाइस, ये देखो गाइस कितना प्यारा लग रहा है। चलो गाइस चलते हैं, चलते हैं। चलो गाइस वो बाइक लेकर आते हैं, तो यहीं पे खड़ा हो जाता हूँ। गाइस आप व्यू कितना प्यारा है, अलग लग रहा है मेरे को। बहुत तेज़ी है पानी आ रहा है, बहुत ही तेज़ी से, मतलब बहुत खतरनाक स्पीड से आ रहा है पानी। तो गाइस चलते हैं। गाइस ये देखो हेलमेट को पता लगता है सर पे। सॉरी गाइस मैंने बैक कैमरा कर रखा है ना, सॉरी। चलो गाइस ये बाइक ला दें, फिर हम चलते हैं, दिखाते हैं आपको। नदी होती है, पानी सामने आ रहा है, गाइस चलो दिखाते हैं गाइस अब आपको। बैठते हैं गाड़ी में, अपनी धन्नो आ गई। गाइस बताओ मैं अपनी R15 का नाम क्या रखूँ? एको रख दूँ? एको बढ़िया है एको नाम भी। गाइस आप कमेंट में बताना क्या नाम रखूँ अपनी R15 का, और इसका भी। वैसे बंद हो रही है बहुत। गड्ढे को ऐसे ही खराब हुई। देखो भाई आपको गाइस, देखो मैं आपके हिम्मत करके आपके लिए मैं नीचे गया, इसी बात पे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करो इसी बात पे। हाँ गाइस महल के पास, हाँ बिल्कुल। क्या करेगा यहाँ पे? अरे करेंगे भाई शूट। ये देखो भाई जंगले वो उसका किला याद है कह रहा था। अब तो आइस पे अंदर देखो दूध का ट्रक, दूध की 2 कारें हैं, अमीर कारें हैं भाई, अमीर बुद्धि है अंग्रेज़ों को ज़माने का। ये भी क्या है पुलिस थाना। गाइस अब आते हैं हम मेन अंग्रेज़ों के ज़माने के किले पे। देखो भाई ये है इसका ऐसा रास्ता, थोड़ा पत्ता आ गया था मेरे, बस खतरनाक रास्ता है गाइस। देखो 1 2 3 4 गाइस खाली गाइस चलो पहुंच गए। वैसे वही है जो मैंने अपनी बाइक से दिखाया था आपको, R15 से जब आया था गाइस। ये देखो कह रहे हैं घूमने अंदर, और एक ट्रेन रुकता है। चलो गाइस हो गया काम अपना सारा। ये देखो वहाँ गाइस मेरी परछाई है, पेड़ की परछाई। और ये मैं बड़ा खतरनाक है, डर सा लगता है। विली मारो, स्लिप मारो, स्लिप स्लो लेंगे, स्लिप मारो, स्लो लेंगे। चलो गाइस स्लो एंजॉय करो आप जब तक।
जीना है। अच्छा गाइस ये रहा जीना चढ़ निकलेगा यहाँ पे महसूस आ गई। देखो जीना ये यहाँ पे जावट गया। हाँ गाइस गड्ढा पड़ा है अभी। गाइस देखते हैं क्या करते हैं। चलो 1 ओहो गाइस देखा आपने कैसे स्लिप मार रहे हैं। गाइस चलो एक बार गाइस देखना, मैं भी एक चीज़ करूँगा, आप देखते रहना उसको। ठीक है गाइस अब मैं इनको कैमरा देता हूँ, मेरा देखना शूट तो गाइस मैं कैसा करता हूँ अपना। ये इनका वो देखो आप 1 3 और मार दी गड्डी 10 स्लिप। गाइस चलो अब मेरी देखना गाइस, अब आप शूट करते हैं। ठीक है गाइस हम करता हूँ क्लिप देखते हैं, मारेंगे उतारे हुए। चलो गाइस उतारते हैं, रुको बैठना तो दो। अरे बैठना तो भाई, हम मज़ा आ गया जो आते का स्लिप मार गया ना, मेरे को बहुत ही मज़ा आया। देखते हैं गाइस स्पीड कितनी जाती है। मैं आपको बता दूंगा 20 तो ही पहुँच गई। हाँ हम जा रहे हैं। क्या कह रही है? लड़कड़िया। चलो गाइस ये ना गाइस आपने देखी मैंने और इन्होंने दोनों ने मिलकर स्लिप मारी खड़ी तो ये रही गाइस। तो यहाँ पे ना भूत ऐसा होता है गाइस, जैसे यहाँ पे कहते हैं लोग भूत है भूत है भूत है। तो गाइस यहाँ पे रात में मेरी हिम्मत नहीं होती आने की कभी भी। मैं आता ही नहीं पहली बात गाइस रात में घर से। ज़्यादातर मैं रात में घर ही रहता हूँ गाइस, मतलब कभी कहीं चले जाता हूँ पापा या कोई कहीं चले जाता हूँ। वहीं जाने तो सब 2 बच्चे और खड़े हो वहाँ पे एक कार आ रही है मेरी। गाइस इसमें इतनी अच्छी स्लिप नहीं पड़ेगा। मैं आपको अपनी वाली पे दिखाऊंगा कैसी स्लिप पड़ी थी गाइस मेरी, कैसी कैसी स्लिप मार रखी है मैंने। अब देखते हैं गाइस कहाँ जाते हैं। अब गाइस थोड़ा लंबी वीडियो बनेगी। ये ना गाइस ये ना ये ना ये ना रेता भाई इसकी रेत है। क्या हुआ? इनके जूते की ऐसी हो गई। बताओ यार क्या हो गया? तेरे वीडियो मेरा चलो गाइस चलते हैं। गाइस चलो चलते हैं। ठीक है गाइस चलते हैं। चलो गाइस चलो गाइस यहाँ पे ना फिसल लिया गाड़ी में गाइस, इसलिए हम थोड़ी स्पीड में कुछ चलाते ही नहीं है वैसे ही। एक टाइम आपको इसको चलो गाइस जब रुकते हैं ना आपको इसको टायर दिखाऊंगा कैसा हो गया गाइस। मतलब गाइस अब तो मेरी बाइक आ जाएगी गाइस। बल्ले ही बल्ले बल्ले ही बल्ले मेरी तो बल्ले ही बल्ले हो जाएगी गाइस। मेरी बाइक आ गई ना आज आ जाएगा गाइस, तो बल्ले बल्ले हो जाएगी मेरी बाइक की। तो फिर आज CS वीडियो आएगी, CS वीडियो आएगी, किसी ने सोची नहीं होगी ऐसी वीडियो आएगी उससे। गाइस प्लीज़ गाइस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए जल्दी जल्दी गाइस। करते हैं गाइस आपके चक्कर में वाले इलाकों में से निकलना पड़ता है हमें जगह। वहाँ पे ना गाइस मैं ज़्यादातर मतलब ना गाइस वहाँ पे जाते नहीं है गाइस। आपके चक्कर में गाइस कंटेंट के चक्कर में गाइस मुझे जाना पड़ता है वहाँ पे गाइस। जब तक कंटेंट नहीं मिलेगा तो आप देखोगे कैसे और देखोगे नहीं तो मैं मेरा चैनल कैसे ग्रो होगा। गाइस जल्दी जल्दी गाइस आप मेरे वन के सब्सक्राइब करिए। यहाँ पर झूठ बहुत है गाइस की डोर जाती है अभी। चलो गाइस चलते हैं।
पाजी पाजी आराम से पाजी। चलते हैं तो चलते हैं। अरे देख लो कैसे कैसे लाख को आना पड़ रहा है। ये देखो कैसे कैसे पैरों में लग गए हैं। आप कैसे करें गाइस, आपके लिए करना पड़ता है गाइस ये हम सबको। चलो चलते हैं। इसके चावे पुल कहाँ लग रहा है, पता नहीं क्या है, पुल ही है लेकिन ये तो पता है। चलो गाइस आपको वो देखता आज क्या है वहाँ पे ना, ट्रेन की पटरी है गाइस वहाँ पर। तो अच्छा समझ आया भाई मेरे, ट्रेन की पटरी है आगे, ट्रेन की पटरी गाइस वहाँ पर देखते हैं। गाइस आप कैमरे में गाइस ना वो इतनी दूर लगेगा, हमारी नज़र के सामने बहुत ही पास होगा। रेल की पटरी प्लीज़ गाइस कराइए वीडियो को लाइक करिए गाइस, ठीक है ना गाइस। ये साइड कंटेंट कैसी कैसी जगह है, कैसी जगह है ये दिख रहा है गाइस। भाई जब भी मैं चलाता हूँ कोई भी चलाता हूँ तो सही है ना, खटखट हम आ चुके हैं रेल के पास आपको वो देंगे वीडियो। अरे गाइस ये ना खराब हो गई मेरे कैमरे में, सही करेंगे गाइस मोनेटाइज हो जाए मेरा, तब करेंगे भाई जो मन करेगा हरा वही जो उधर का गाइस हैवी ड्राइवर है। ये देखो आपको जिसके दिखाते हैं चलो आपको देखते हैं अदर देखो ये देखो कैसे जगह से निकलना। ये देखो रेल पटरी और ये हम और ये हमारी बाइक। देखो मेन भाई हमें यही करने वाला है। मेरे क्या कर रहे हो, धूल दिया बहुत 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 धूल। गाइस आप ना गाइस सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए गाइस। चलो इस ब्लॉग को ही एंड करते हैं, मिलेंगे ऐसी 14 पार्ट में न्यू बाइक के साथ R15 के साथ। जब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय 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 बाय।